नीले और भूरे रंग का ये नीलकंठ पक्षी देखने में बहुत ही सुंदर होता है। नीलकंठ पक्षी मुख्यतः भारत में पाए जाने वाला पक्षी है। इस पक्षी को इंडियन रोलर बर्ड्स के नाम से भी जानते हैं। नीलकंठ पक्षी को भगवान शिव का रूप माना जाता है। इस पक्षी को भगवान शिव की तरह ही नीलकंठ होता है। दशहरा और दुर्गा पूजा पर इस पक्षी का दिखना शुभ माना जाता है। कहते हैं कि पूजा के दौरान अगर इस पक्षी के दर्शन हो जाए तो पूरा साल अच्छा जाता है। और इसके सिर के पंख का रंग नीला होता है और इसकी पूंछ हल्के भूरे रंग की होती है। ये पक्षी करीब 27 सेंटीमीटर लंबा होता है और इसका वजन मात्र